there is a saying, education is the tool that breaks down all barriers. So मेरा कहने का मतलब क्या था कि एजुकेशन, शिक्षा ऐसा चीज़ है जो हर बाधाएं को तोड़ सकता है. तो एजुकेशन can break down whatever obstacle we get in life. So with these sorts of motive, we have created this YouTube channel at Coaching for You, and through our channel, you need to follow our channel. You will be getting the tips, videos every day, and very soon we'll be covering up the syllabus as we were supposed to cover up the course for the academic session 2023-24, but unfortunately due to leakage of HSLC question paper, it has been delayed further. So after the science examination, we'll be having a course for 2023-24, academic 2023-24. On our YouTube channel. You can follow, especially for class 10 HSLC appearing, as well as for class 9, as well as we'll try our best to cover even the lower classes also. So there is a question. The question is, an object is placed at a distance of 10 centimeter. इसको just underline कीजिए. From a convex mirror of focal length 15 centimeter, find the position and nature of the image. So इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है और ये HSLC 2019 में आया था. ओके, हम लोग लिख सकते हैं अभी गिवन. सो व्हाट इज गिवन? एन ऑब्जेक्ट इज प्लेस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस U इक्वल, हमेशा याद रखना है ऑब्जेक्ट हमेशा माइनस नेगेटिव में होता है, बिकॉज ऑब्जेक्ट हमेशा मिरर का लेफ्ट साइड पे होता है, हमेशा याद रखना है. अभी इसका फोकल लेंथ F 15, तो ये नेगेटिव होगा या पॉजिटिव होगा? ये पॉजिटिव होगा, क्योंकि ये क्या कौन सा मिरर है? कन्वेक्स मिरर, उसका हमेशा फोकल लेंथ राइट साइड पे होता है. सो फाइंड द पोजीशन एंड नेचर ऑफ द इमेज. सो पोजीशन ऑफ इमेज मीन्स इमेज डिस्टेंस, और नेचर हम लोग नेचर फाइंड करने का बहुत दो तरीका है. एक मैग्नीफिकेशन से भी हम लोग कर सकते हैं, नहीं तो हम लोग इमेज डिस्टेंस से भी कर सकते हैं. सो इमेज डिस्टेंस V इक्वल क्वेश्चन मार्क. सो अभी क्या करना है? अभी हम लोग को यूजिंग मिरर फॉर्मूला, सो मिरर फॉर्मूला क्या है सबको पता है, 1/v + 1/u इक्वल 1/f. तो हम लोग लिख सकते हैं 1/v इक्वल 1/f माइनस 1/u. तो एज यूजुअल उसका वैल्यू लगाएंगे हम लोग. वैल्यू ऑफ f इज 15, माइनस u वैल्यू इज 10, 1/15 प्लस 10. तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसका एलसीएम 15 और 10 का एलसीएम हमेशा 30 होता है. 15 हाउ मेनी टाइम्स? 15 जस्ट एक रफली एक बॉक्स बनाइए 3 टाइम्स. 15 2 जा 30, 1 2 जा 2 प्लस 3. ओके, तो क्या मिल रहा है हम लोग को? 1/v इक्वल 5/30, 6. देयरफॉर v इक्वल 6 सेंटीमीटर लिख सकते हैं हम लोग. सो हम लोग लिख सकते हैं 10 द इमेज इज 6 सेंटीमीटर. convex mirror always forms virtual image. ये भी डायरेक्टली लिख सकते हैं आप लोग, virtual image.
since convex mirror always forms virtual image. So nature of the image is virtual and erect. और कनकेव होने से हम लोग रियल और वर्चुअल दोनों फॉर्म करता है, लेकिन कन्वेक्स मिरर हमेशा वर्चुअल इमेज फॉर्म करता है.